चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद उसके बगल में जो बेल का आइकन है प्लीज़ आप इसे ज़रूर प्रेस करें। साथ ही साथ ऑल पर प्रेस करें ताकि आपको अपनी लेटेस्ट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नम्रता भदौरिया, इंडियन यूट्यूबर, और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों, क्या आप भी परेशान हैं सर्दियों के मौसम में सर्दी, जुकाम, खांसी और कफ? यदि हाँ तो वीडियो पूरा देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो दोस्तों, सर्दी जुकाम के लक्षण अगर आपको ये नजर आए: छींक आना, सिर दर्द, नाक बंद, बहती नाक, खांसी, गले में खराश, आंखों से पानी आ रहा है, अगर हल्का हल्का सा आपको बुखार भी महसूस हो रहा है तो आप इसके लिए मार्केट की दवाइयाँ बिल्कुल ना लें। इसके लिए आप घरेलू नुस्खा ही यूज करें। मैं आपको एक ऐसा घरेलू ड्रिंक बताऊंगी जिसको पीने से आपकी सर्दी, जुकाम और खांसी, गले की खराश और गले में जमा हुआ सारा कफ, गले और छाती में जमा हुआ सारा कफ बाहर। और दोस्तों, खांसी जुकाम में आपको तुरंत आराम मिलेगा मात्र 10 मिनट में। तो चलिए दोस्तों, अब चलते हैं वीडियो की ओर। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। तो सबसे पहले हमें ड्रिंक बनाने के लिए चाहिए यहाँ पर एक पैन। यहाँ मैंने पैन चढ़ा दिया है गैस पर और इस पर हम डाल देंगे, पैन में डाल देंगे 1 गिलास दूध, मलाई रहित, यानी मलाई नहीं होनी चाहिए, बिना मलाई के 1 गिलास दूध लेंगे। आपके घर में जो दूध रखा होगा उसकी मलाई हटा देना, उसके बाद में ही दूध लेना आप। तो 1 गिलास दूध ले लिया है और अब इस दूध में हम डालेंगे अदरक। तो इसमें हम करीबन 1-2 इंच का अदरक डाल देंगे। अदरक को कद्दूकस करके डालेंगे इसमें, आप चाहें तो इसको कूट भी सकती हैं। तो यहाँ पे मैंने अदरक को अच्छे से घिस दिया है, इसमें कद्दूकस कर दिया है दूध में डायरेक्ट। और इसके बाद में हमें तीसरा इंग्रेडिएंट्स इसमें लेना है क्या दोस्तों, आप इसको दूध को बीच बीच में हिलाते जाइए। आप चाहें तो इसे स्पून से बीच बीच में हिलाते जाएं। अब इसके बाद हमें तीसरा इंग्रेडिएंट्स यहाँ पर चाहिए काली मिर्च। काली मिर्च के करीबन 7-8 दाने हम ले लेंगे और इन 7-8 दानों को हम क्या करेंगे, इसको अच्छे से कूट लेंगे। आप डायरेक्ट ऐसे ही मत डालें, नहीं तो फिर इसका जो तत्व होता है ना, इसका जो काली मिर्च का, वो हमें नहीं मिल पाएगा। तो इसको मैं कूटने में डाल करके कूट लूँगी। और इसके बाद में चौथा इंग्रेडिएंट्स हमें चाहिए यहाँ पर लौंग। लौंग हमें तकरीबन लेने हैं 3। आप 3 लौंग ले लें और आपको लौंग लेना है इस टाइप का फूल लगे हुए हों, बिना फूल के लौंग बिल्कुल नहीं लेने हैं। इस टाइप ये फूल लगा है, इस टाइप के लौंग आपको 3 लेने हैं। और इन लौंग और काली मिर्च को मैं अच्छे से कूट लूँगी। ये देखिए, यहाँ पे मैंने इसका पाउडर बना लिया है, यानी आप कूटने में कूट लें, जो जिससे आप अदरक कूटते हैं आप उसमें कूट लीजिए और इसके बाद में इसका पाउडर बना करके इसमें डाल दीजिए। इससे होगा ये कि लौंग और काली मिर्च का हमें जो पोषक तत्व है वो अच्छे से मिल जाएगा इस दूध में। दोस्तों, इस रेमेडी को जब आप लेंगे तो आपको मात्र 5 या 10 मिनट में पूरा आराम मिलेगा खांसी जुकाम में। जुकाम, खांसी, चाहे कब की समस्या हो, जो भी प्रॉब्लम हो, आपको आराम मिलेगा इस ड्रिंक से, गारंटी लेती हूँ। तो अब इसमें चौथा इंग्रेडिएंट हमें डालना है आधा चम्मच, इसमें डालना है हल्दी पाउडर। आधा छोटा चम्मच, बड़ा चम्मच नहीं, छोटा चम्मच डालना है हल्दी पाउडर। और हल्दी पाउडर डालने के बाद में इसको हम थोड़ा सा ऐसे ही हिला देंगे। मैंने आपसे बोला है आप चाहें तो 1 स्पून ले लें, उससे हिला दें। तो ये देखिए, ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसको हम पकने देंगे धीमी आंच पर। हमें बिल्कुल गैस का फ्लेम स्लो कर देना है, स्लो आंच पर इसको हमें पकाना है, ताकि जो इसमें हम इंग्रेडिएंट्स यूज कर रहे हैं, जो सामग्री डाल रहे हैं, इसके सारे पोषक तत्व तो इस दूध में आ जाएं। आप चाहें तो इस दूध में थोड़ा सा पानी भी मिला सकते हैं, तो मैंने पानी तो नहीं मिलाया है। अगर दूध गाढ़ा है आपका तो आप उसमें थोड़ा सा पानी भी डाल दें, आधा कप, ताकि ये खौलेगा तो जो पानी जलेगा ना, तो वो पानी जल जाएगा, दूध बच जाएगा। अब इसके बाद में इसमें हम डालेंगे गुड़। आप चीनी वगैरह बिल्कुल यूज ना करें। आप लोग कमेंट करेंगे कि मैं गुड़ यूज ना करूं, चीनी यूज कर लूं, नहीं, आप गुड़ ही यूज करें, गुड़ ही इसमें फ़ायदा करेगा। तो आप करीबन छोटी सी डली आप ले लें, छोटा सा 1 टुकड़ा ले लें गुड़ का और उसमें गुड़ डाल दें और ये गुड़ अपने आप से इसमें पिघल जाएगा। ये देखिए, तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे गुड़ अच्छे से पिघल चुका है इसमें। और आप सिम आंच पर ही इस काढ़े को बनाएं। तो इस काढ़े को करीबन आप 1 मिनट तक ऐसे ही सिम आंच पर खोलने दीजिए, पकने दीजिए। और 1 मिनट बाद में आपका ये काढ़ा बन करके तैयार होगा। इस काढ़े को या तो बच्चे पिएं, बड़े पिएं, बूढ़े पिएं, कोई भी पी सकता है, नो प्रॉब्लम।
आप इसको जब पिएंगे तो आपको मात्र 5-10 मिनट में देन देयर आराम इस काढ़े से। अब आप इसको पी के देखना, ट्राई करके देखना। अगर आपको पसंद आए तो मुझे कमेंट जरूर करना, आपको फ़ायदा मिले तो कमेंट करना, और पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप लोगों को ब्यूटी टिप्स की वीडियो चाहिए तो आपको लिंक मिल जाएगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो वहाँ से उस लिंक पर जाइए, लिंक क्लिक कीजिए और उस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वहाँ पर आपको ब्यूटी की वीडियो मिल जाएंगी। तो चलिए, ये काढ़ा बनकर के तैयार हो गया है। इसको मैंने एक गिलास में छान लिया है। अब आपको इसको लेना कैसे है मैं वो बताती हूँ आपको वीडियो के आगे। आप वीडियो को बिल्कुल स्किप ना करें। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमारा खांसी जुखाम कफ का काढ़ा बनकर के तैयार हो चुका है। किसी को कोई भी प्रॉब्लम हो, खांसी जुखाम बुखार कुछ भी प्रॉब्लम हो, कफ की प्रॉब्लम हो, किसी के छाती में बलगम जमा हो, गले में बलगम जमा हो, या किसी के जुखाम हो, या आपके किसी के नाक बह रही हो, नाक से पानी आ रहा हो, आप इसको पीजिए। 5 मिनट में आपको गारंटी पूर्वक आराम मिलेगा। 5 मिनट में। अगर किसी को बलगम है तो इस ड्रिंक को पीजिएगा, इस दूध को पीजिएगा। आप देखेंगे आपका जो जमा हुआ बलगम है ये पिघलने लगेगा और पिघल करके आपके पोटी के साथ में निकल जाएगा। तो दोस्तों, इस ड्रिंक को लीजिएगा। खांसी जुखाम और कफ के लिए बहुत ही ज़्यादा रामबाण उपाय है। अब आप इस नुस्खे को लेंगे कैसे, कैसे पिएंगे इस दूध को। आपको पीना है गरम गरम, जैसे आप चाय पीते हैं, सिप सिप करके इसको पीजिएगा। इसमें कोई भी ऐसी रेमेडी नहीं है, यानी कि कोई भी इसमें ऐसी चीज़ नहीं है जो आपको नुकसान करे। तो आप इसको ज़रूर लेना। इसमें जो आपको इन्फेक्शन की वजह से आपको जो जुखाम हो जाता है, कफ जम जाता है और खांसी हो जाती है दोस्तों, ये सारा बैक्टीरिया ख़त्म कर देगा ये एक ड्रिंक। तो आप इसको सुबह दोपहर शाम 3 टाइम लेना। 3 टाइम इसको आप अगर पिएंगे, आपको पहली बार में जब आप पहला ग्लास ही लेंगे तभी आपको पूरा फुल आराम मिलेगा। अब इस ड्रिंक को बड़े और बूढ़े 1 गिलास पूरा पी जाएं, नो प्रॉब्लम। सुबह दोपहर शाम 3 टाइम ले लें। सोने से पहले ज़रूर लें इसको, सोने से पहले ज़रूर लें, तो ये और ज़्यादा फ़ायदा करेगा। और किसी बच्चे को दे रहे हैं तो आप आधा कप सुबह, आधा कप दोपहर, आधा कप शाम, कुछ नाश्ता लेने के बाद में। ऐसे ही खाली पेट बिल्कुल नहीं लेना है, बस नाश्ता लेने के बाद में इसको आप पीजिएगा और अपने खांसी जुखाम सर्दी को दूर भगाइएगा। और मैं आपको एक खास बात बताती हूँ, अगर आपको बचना है, पूरी सर्दियाँ भर बचना है सर्दी खांसी जुखाम और कफ से, तो आप क्या करिए, इस नुस्खे को हफ्ते में यानी 8 दिन में 2 बार ले लीजिए। यानी इस ड्रिंक को बना करके पीजिएगा। कोई भी हो, बच्चा बूढ़ा बड़ा कोई भी हो, इसको अगर हफ्ते में 2 बार पीते रहेंगे तो आपको खांसी जुखाम बुखार और कफ की प्रॉब्लम पूरी सर्दी निकल जाएगी, कभी नहीं होगी। तो चलिए दोस्तों, वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलती हूँ वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार। एक लाइक फिर भी दे देना।